700 करोड़ का व्यापार। 2016 में भारत का इलेक्ट्रॉनिक एसेसरीज का मार्केट चाइना और अन्य देशों की कंपनियों से घिरा हुआ था। कुछ कंपनियों के प्रोडक्ट महंगे थे और कुछ कंपनियों के प्रोडक्ट की क्वालिटी खराब थी। इसी मार्केट गैप को देखकर अमन गुप्ता और समीर मेहता ने बोट कंपनी की स्थापना की, जिन्होंने FY20 में 700 करोड़ से भी ज्यादा का रेवेन्यू जनरेट किया। ये कंपनी भारत की पहली और दुनिया की 5वीं सबसे बड़ी एयरवेयर ब्रांड है।